शाहजहांपुर में पार्टी नेताओं ने शहर की जाम समस्या को स्थायी रूप से खत्म करने की मांग की है ताकि नागरिकों को आवागमन में राहत मिल सके। उन्होंने जनपद में यूरिया की कमी दूर कर किसानों को पर्याप्त खाद उपलब्ध कराने की अपील की। इसके साथ ही प्रत्येक गांव में 18 घंटे बिजली आपूर्ति सुनिश्चित करने और जीएसटी समाप्त करने की मांग उठाई गई। नेताओं ने चेतावनी दी कि यदि जनहित के मुद्दों पर कार्रवाई नहीं हुई तो पार्टी लोकतांत्रिक तरीके से आंदोलन करेगी। राष्ट्रवादी पार्टी इस समय जनहित के मुद्दे उठाने पर लगी है। बिजली, खाद, तमाम ऐसे मुद्दे हैं, उनसे हम बात करेंगे और जानेंगे किन किन चीज़ों को लेकर आज जिला अधिकारी के यहाँ वो आए हैं। मुख्यमंत्री को संबोधित ज्ञापन उन्होंने सौंपा है। क्या कुछ आपकी मांगे हैं? हमारी राष्ट्रवादी पार्टी की जो मुख्य मांगे हैं, नंबर 1, शाहजहांपुर शहर को जाम की समस्या से निजात दिलाया जाए, क्योंकि सुबह को जब या पूरे दिन शहर में निकलते हैं तो जहां पर 10 मिनट का रास्ता होता है 1 घंटा लगता है। हमारे जनपद में यूरिया खाद की कमी को पूरा किया जाए। एक तो यूरिया की कमी है बहुत बड़ी, और दूसरे 300 की यूरिया 600 साढ़े 600 मिलती है। ये सबसे बड़ी विडंबना है कि हमारा कृषि प्रधान देश है और फिर भी हमारा किसान परेशान है। जनपद के प्रत्येक गांव को 18 घंटे बिजली उपलब्ध कराई जाए, क्योंकि ग्रामीण क्षेत्रों में इस समय गर्मी की समस्या है और बिजली की बहुत बड़ी समस्या होती है। सभी प्रकार के खाद्य पदार्थों पर जिनकी कीमत 1500 रुपए है, उन सभी पदार्थों से जीएसटी हटाया जाए ताकि आम आदमी आराम से अपनी आवश्यकता को पूरा कर सके। शहर के जनपद के शहरों व गाँव में सरकार की विभिन्न योजनाओं के तहत खोदी गई सड़कें पर सीसी रोड एवं खड़ंजों का तत्काल पुनर्निर्माण कराया जाए। ये एक बहुत बड़ी समस्या है। रोड एक्सीडेंट होते हैं और गांव में क्योंकि बरसात का महीना आ रहा है, आगे निकलने बैठने की बहुत बड़ी समस्या हो रही है। जनपद के सभी तालाबों जिन पर दबंगों ने कब्जा करके मकान बना रखे हैं, उन्हें कब्जा मुक्त करा करके सौंदर्यीकरण कराया जाए। ये एक बहुत बड़ी समस्या है हमारे प्रदेश की और हमारे जनपद की। जनपद के सभी थानों, तहसीलों एवं इलाकों को दलाल मुक्त कराया जाए, जहाँ पर दलालों का अड्डा बन चुका है। ये थे हमारे पास लोग जो अपनी समस्या लेकर जिला अधिकारी को बताने के लिए आया। मुख्यमंत्री के संबोधित ज्ञापन सौंपा। इस न्यूज़ के लिए शाहजहांपुर से शुभम दिलीवाल।